So guys, one more college with respect to the Maharashtra MCACET, the top college, and that is nothing but Sri Ramdev College of Engineering and Management at Nagpur. So watch this particular video till the end. We'll talk in detail about eligibility criteria, paper pattern, cutoff, selection process, seat availability, placement packages, and the top recruiters who will pick you up and will provide you the best packages. And also we'll talk about the facilities at this particular center, or kyun ye center aapko target karna chahiye, why this particular institute. Then guys, stay tuned with me. And before moving further guys, agar aapko preparation karna hai with respect to the Maharashtra MCACET and even with respect to the NIMCET to enter into the NITs, you can prepare with us. You can prepare for 2022 and 2023 as batches are already launched. Okay guys, you will get all these features: live class, books, study material, shortcut tricks, doubt class, recorded videos, topic test, mock test, WhatsApp group where you can share your overall doubts, 10,000 plus questions, that means lot of data for the practice purpose, and the mentorship jahan aapko complete guidance milne wala about the cap round, about the motivation to crack any entrance exam. So guys, call on 8828581455 or you can visit our website manuvalview.com/mcaentrance. So subscribe our YouTube channel and also subscribe our Manuvalview MCA Entrance, a particular channel where you will find MCA specific videos. Okay, so let's start the journey first. Sri Ramdev Baba College of Engineering and Management. So इसको जो establish किया है श्री रामदेव बाबा सर्वजनिक समिति ने in 1984. Yes guys, situated at Giti Khadan, Nagpur, and it is affiliated with the Rashtrasant Tukdoji Maharaj Nagpur University. So guys, Nagpur University बहुत famous है and it is one of the best college for MCA in Nagpur. Okay, so if you are from Nagpur, Wardha or nearby से हो, then guys definitely आपको RCOEM target करनी चाहिए. Why? Because let's talk about some of the important factors. So it is an autonomous institute, first of all. Okay, NAC A graded school. It is NAC A graded school. And if you talk about the NIRF ranking, then it stand at 119 in 2021. The college itself holds its proud heritage, achieving excellence and polishing sharp minds for more than 35 years. Okay guys, aur kafi naam hai guys is college ka. And if you talk about the international collaboration, then it has MOUs with reputed universities of USA, UK and Australia too. And consistently prolific placement you will find here, because average placement जो जाता है guys यहाँ in last 10 years average placement जो है वो more than 80% है. So definitely guys, अगर आप RCOEM में हो, definitely आपको placement मिलने वाला है. Okay, let's move further. Talking about the facilities, then guys यहाँ सब facilities आपको मिलने वाली है. With respect to the MCA program, I am saying you will find the computer labs there, departmental seminar halls, okay, sport facilities are there, separate girls and boys hostels are there. बॉयज़ हॉस्टल्स की फीस कुछ अराउंड 1 लाख रुपीज़ है गाइज, जो आपके कैंपस में है, बिकॉज इट इज़ एन इंजीनियरिंग कॉलेज, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं यहाँ. ओके, एंड ऑब्वियसली जब इतने सारे स्टूडेंट्स हैं गाइज, देन रिक्रूटमेंट प्रोसेस कैसे होगा? डेफिनेटली गाइज, यहाँ बहुत सारी कंपनी विजिट करती है, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे. लेट्स मूविंग फर्दर, कैसे आप एंटर कर सकते हो बाय क्रैकिंग महाराष्ट्र MCACET. अब MCACET के बारे में आप नहीं जानते हो, देन गाइज डोंट वरी, MCACET State CET Cell is the competent authority. And now why it is conducted for the admission of 2-year full-time postgraduate degree course in MCA. Yes guys, MCA course अब 2 years का हो चुका है. बहुत सारे students मुझे doubt पूछ रहे थे MCA 3 years program है या फिर 2 years program है. So as per AICT अब उन्होंने ये criteria consider कर दिया है कि MCA 2 years program है. So more than 190 plus colleges are there जो आपका स्कोर एक्सेप्ट करती है. एंड लुक एट द कंपटीशन गाइस, 2020 में 15,366 प्लस कैंडिडेट थे जिन्होंने MCACET की एग्जाम दी थी, एंड लुक एट इन 2021 मोर देन 21,330 प्लस कैंडिडेट्स. ओके, सो डेफिनेटली अगर आपको NITs टारगेट नहीं करनी है तो टॉप कॉलेजेस तो करनी होगी. सो दैट्स वाई वॉच ऑल द टॉप कॉलेजेस लिस्ट गाइज, जिनके बारे में टॉप कॉलेजेस की मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है, VIT, SPIT, VIZIT एंड नाउ RCOEM, ये सारी वीडियो एंड तक जरूर देखना. Why to enter into the top colleges in India but not even in the NITs? अगर NITs में नहीं जाना है तो टॉप कॉलेज टारगेट करना ही है. सो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या कहता है गाइज, यू मस्ट बी सिटीजन ऑफ इंडिया, कैंडिडेट मस्ट बी ग्रेजुएटेड फ्रॉम रिकोगनाइज यूनिवर्सिटी विद मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए आपके एग्रीगेट और 45% फॉर SC/ST PWD कैटेगरी, स्टडीड मैथमेटिक्स एज वन ऑफ द सब्जेक्ट एट 10+2 लेवल और द ग्रेजुएट लेवल
आपने किसी भी फील्ड से किया हो, ओके, सच एज BCA, कंप्यूटर साइंस एंड कंप्यूटर एप्लीकेशन. नाउ कैंडिडेट्स इन द फाइनल ईयर ऑफ ग्रेजुएशन कैन ऑल्सो अप्लाई एंड देर इज नो एज बार. इफ यू टॉक अबाउट द पेपर पैटर्न, 100 क्वेश्चंस विल बी देयर फॉर 90 मिनट्स. एग्जाम आपका ऑनलाइन होने वाला है. दीज ऑल आर द सेक्शन इंक्लूडेड, मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स 30 क्वेश्चंस, लॉजिकल एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग 30 क्वेश्चंस, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन एंड वर्बल एबिलिटी 20, कंप्यूटर कॉन्सेप्ट 20. ओवरऑल 100 क्वेश्चंस होने वाले हैं फॉर 200 मार्क्स. व्हाई? बिकॉज फॉर ईच करेक्ट आंसर यू विल गेट +2, और यहाँ नेगेटिव मार्किंग सिस्टम भी है गाइस. सो फॉर ईच रॉन्ग आंसर योर मार्क्स विल बी डिडक्टेड बाय 0.5. सो इसका आपको ध्यान रखना है. रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो स्टार्ट होता है 2nd week of January, एडमिट कार्ड विल बी रिलीज इन द लास्ट वीक ऑफ फेब, और आपकी एग्जाम जो होती है हमेशा 3rd week of March में होती है गाइस. बट यस, हो सकता है कि ये कुछ पोस्टपोन्ड हो या प्रीपोन्ड हो, सो उसके लिए अपडेट्स चाहिए गाइस, देन सब्सक्राइब अवर YouTube चैनल, ओके, जहां आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे. सो लेट्स टॉक अबाउट द कट ऑफ टू एंटर इनटू द RCOEM. होम यूनिवर्सिटी सीट अलॉटेड टू होम यूनिवर्सिटी कैंडिडेट, मतलब नागपुर का ही कैंडिडेट है और नागपुर में एडमिशन ले रहा है, ओपन को लेकर 90% गया है गाइस स्कोर, ओके. अदर देन होम यूनिवर्सिटी सीट अलॉटेड टू अदर देन होम यूनिवर्सिटी कैंडिडेट 85.32%. लुक एट द स्टेट लेवल रैंक, ओके. माइनॉरिटी कैंडिडेट्स, बिकॉज इट इज एन ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट एंड ऑल्सो द माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट है, सो यहाँ जो है माइनॉरिटी के लिए जो सीट इंटेक है वो अराउंड 51% है. सो यस, 3.43 ये परसेंटाइल गया है. TFWS अगर आप चाहते हो गाइज, ताकि आपकी ट्यूशन फी जो है वो वेव हो सके, देन डेफिनेटली आपको क्या करना है गाइज, TFWS पे सेलेक्ट करना है, ओके, और जो प्रिपरेशन है बहुत अच्छी तरह से करना है ताकि आपके 94+ percentile आ सके, एंड डेफिनेटली ट्यूशन फी जो है वो वेव ऑफ हो सकती है. इसके बारे में हम आगे बात करेंगे. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द सिलेक्शन प्रोसेस क्राइटेरिया. सो सिलेक्शन प्रोसेस एक सेंट्रलाइज्ड एडमिशन प्रोसेस थ्रू होता है गाइस, व्हिच इज नोन एज द कैप राउंड. फॉलोइंग स्टेप्स आर इंक्लूडेड इन दैट, रजिस्टर ऑनलाइन, आपको ऑनलाइन रजिस्टर करना पड़ता है इन द कैप, क्रिएट योर प्रोफाइल एंड अपलोड डॉक्यूमेंट्स. और कैप राउंड के बारे में मैंने अलग से वीडियो बना रखी है गाइस, यू कैन ऑल्सो वॉच दैट पर्टिकुलर वीडियो टू गेट कंप्लीट डिटेल्स अबाउट द कैप राउंड. आपको अपने प्रेफरेंसेस देने होते हैं, सो जो भी प्रेफरेंस दोगे आप, फर्स्ट सेकेंड थर्ड, ओके, आप RCOEM को भी प्रेफरेंस देना है आपको, क्योंकि सेंट्रलाइज एडमिशन थ्रू ही आप इस कॉलेज में एडमिशन ले पाओगे. नाउ अगर आपको सीट मिलती है, देन यू हैव टू फ्रीज और फ्लोट, एक्सेप्ट और रिफ्यूज, या फिर फ्रीज और बेटरमेंट आप चूज कर सकते हो. देन अगर आपको एडमिशन लेना है, देन यू हैव टू पे द सीट एक्सेप्टेंस फीस जो 1000 rupees होती है, ओके, एंड देन आफ्टर यू हैव टू रिपोर्ट टू द एडमिशन रिपोर्टिंग सेंटर. जहाँ RCOEM में आपको जाना है तो यहाँ विजिट करना है, सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है, ओके. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द सीट एंड द फी स्ट्रक्चर, ओके गाइस. सो यहाँ जो सीट्स है, ओवरऑल सीट्स आर 120, कैप कोटा के लिए 29% सीट्स है, एंड इवन लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी कोटा जो है वो है 51%. इंस्टीट्यूशनल लेवल, दैट इज ऑल इंडिया कोटा परसेंटेज इज 20. ये 2001 में स्टार्ट हुआ था, बट अकॉर्डिंग टू द 2021 हेयर आई हैव डेटा अबाउट द सीट इनटेक. सो ओवरऑल जो कैप राउंड में है 96 सीट्स होगी. MS महाराष्ट्र स्टेट कैंडिडेट के लिए 30 सीट्स है, माइनॉरिटी कैंडिडेट के लिए 61 सीट्स है, जो महाराष्ट्र डोमेसाइल कैंडिडेट है, ओके, महाराष्ट्र डोमेसाइल कैंडिडेट, ओके. अदर स्टेट के अगर आप माइनॉरिटी में आते हो, देन नहीं गाइज, ऑल इंडिया कैंडिडेट्स के लिए सिर्फ यहाँ 5 सीट्स है. सो ऑल इंडिया कैंडिडेट को यहाँ बहुत मेहनत करनी पड़ती है, एंड यू हैव टू स्कोर अराउंड 97% अगर आपको यहाँ एडमिशन चाहिए. यस गाइज, इंस्टीट्यूशनल लेवल डायरेक्ट एडमिशन के लिए यहाँ 24 सीट्स है. सो ओवरऑल यहाँ जो सीट्स है दैट इज 120 इन नंबर. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द फी स्ट्रक्चर. सो फी स्ट्रक्चर काफी कम है गाइज, ओके. नाउ दिस इज द ट्यूशन फीस. सो इफ यू आर सेलेक्टिंग TFWS, तो ये जो फी स्ट्रक्चर है वो कैंसिल हो जाएगी गाइज, ओके, और आपको सिर्फ फी स्ट्रक्चर यही पे करनी होगी, ओके. सो अगर आप इस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट के लिए जाना चाहते हो, तो TFWS सेलेक्ट कर लो, ओके. ट्यूशन फी है जो 71,000 अराउंड है, डेवलपमेंट फीस 10,695, कॉशन मनी डिपॉजिट जो रिफंडेबल है 5,000, एडमिशन प्रोसेसिंग फीस नॉन रिफंडेबल 500. सो ओवरऑल जो फी स्ट्रक्चर आपकी 87,500 ओनली गाइज, बेस्ट है, आपके पॉकेट से मैच करती गाइज, काफी नॉमिनेट फी स्ट्रक्चर है गाइज. डेफिनेटली यहाँ आपको क्या मिलने वाला है, बेस्ट ROI, क्योंकि पैकेज बहुत अच्छे मिलने वाले हैं, ओके. लेट्स टॉक अबाउट द प्लेसमेंट स्टैट्स. सो एज पर द पास्ट ईयर, ईयर वाइज जो नंबर ऑफ ऑफर्स है, लुक एट गाइज, दीज ऑल आर इंक्रीजिंग, ओके, फ्रॉम द 2017-18, ओके. सो ऑलमोस्ट 2021 में जो ऑफर्स थे
वो थे 1504 एंड द हाईएस्ट पैकेज वाज 23 लाख पर एनम। अब ये गोल्डमैन सैक ने दिया था, बट दिस इज फॉर द इंजीनियरिंग कैंडिडेट। एंड यस गाइस, मैं किस लिए कह रहा हूँ कि इंजीनियरिंग कॉलेज में अगर आप जा रहे हो, ओके, इवन आप एमसीए पढ़ने के लिए जा रहे हो, लेकिन जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस होता है वो सब साथ में होता है। सो यहाँ आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है अपने आप को प्रेजेंट करने के लिए, क्योंकि ये जो कंपनीज है जो इंजीनियरिंग कैंडिडेट को पिक करने वाली है, इवन ये एमसीए कैंडिडेट को भी पिक करने वाली है। सो इफ यू हैव दैट मच स्किल, डेफिनेटली गाइज यू कैन गेट 23 लाख पर एनम का पैकेज। बट यस, हाईएस्ट पैकेज जो यहाँ जाता है अराउंड 7-9 लाख पर एनम, एवरेज 5.5-6 एंड 3.5-4 ये लोवेस्ट पैकेज है। हाँ, प्लेसमेंट पैकेजेस के स्टैट्स यहाँ कुछ ठीक ठाक नहीं लगते गाइज, एंड इवन द परसेंटेज विद रिस्पेक्ट टू द एमसीए, क्योंकि लास्ट ईयर का कुछ डेटा है ऑफिशियल वेबसाइट से लिया मैंने गाइज। हाईएस्ट पैकेज जो मिला था इन 2021 6.25, 2020 में इवन एक्स अच्छा मिला था 7, 6.25, 5, 7.25 एंड 4। ओके, सो इस नंबर पर मत जाइए गाइज, बिकॉज दिस इंस्टीट्यूट इज एट नागपुर एंड मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स प्रेफर्ड द टायर वन सिटीज लाइक मुंबई, पुणे एंड बैंगलोर। क्यों? क्योंकि यहाँ जो है उनको स्कोप बहुत अच्छा मिलता है। सो दैट्स वाई इवन जब यहाँ स्टार्टिंग पैकेज इतना है, 87 की फीस है गाइज वन ईयर की, ओके, सो ऑलमोस्ट 2 लाख पकड़ लो, कोई बात नहीं, चलो 2 लाख फॉर 2 ईयर्स, ओके, नाउ यू आर गेटिंग 6, ओके, सो 6-fold। अब और क्या चाहिए गाइज, डेफिनेटली वैन यू आर आउट इन द मार्केट और 6 लाख का पैकेज मिल रहा है इन योर हैंड, देन डेफिनेटली गाइज यहाँ से करियर तो सेट ही है। ओके, नाउ बस यहाँ से एक्सपीरियंस गेन करना है, देन पैकेजेस है वो तो डेफिनेटली बढ़ने वाले। सो गाइज ओवरऑल दिस इज द बेस्ट प्लेसमेंट विच गिव्स यू द बेस्ट ROI, लो फी स्ट्रक्चर एंड द हाइस्ट पैकेजेस। ओके, नाउ लुक एट द टोटल नंबर ऑफ इंटर्नशिप। नाउ दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया। क्यों? क्योंकि यहाँ के पैकेजेस आपको इतने कम दिखाई दे रहे गाइज, बिकॉज 2020-21 में अराउंड 128 कैंडिडेट प्लेस इन द इंडस्ट्री फॉर द इंटर्नशिप, आइदर 6 मंथ और 1 ईयर की इंटर्नशिप के लिए गए हैं कैंडिडेट्स। सो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स इंटर्नशिप को अपने परमानेंट जॉब में कन्वर्ट कर लेते हैं। ओके, हियर आई मेंशन दिस ऑल आर द ऑन कैंपस हाईएस्ट पैकेजेस। ओके, सो यहाँ का जो डेटा है वो अवेलेबल नहीं है, क्योंकि इंटर्नशिप के बाद उन्हें कंपनी क्या पैकेजेस प्रोवाइड करती है दैट्स डिफर गाइज, क्योंकि इंटर्नशिप में आपको बहुत अच्छा पैकेज मिलता है एंड सेम पैकेज अगर आप परमानेंट जॉब में कंटिन्यू कर लेते हो देन डेफिनेटली आपको मिलने वाला है। ओके, लुक एट द कंपनीज, क्रैटिन एलएलसी, टेंचर बिजनेस सॉल्यूशंस, टिगिन मीडिया, लाइट बैक ऑफिस, ग्रेट प्लेस आईटी सर्विस एंड ग्रैब बैंगलोर। टॉप नॉच कंपनीज तो नहीं है, बट गाइज ये डेफिनेटली इंजीनियरिंग को लेकर काफ़ी अच्छी कंपनीज आती है, सो उन कंपनीज का आप ध्यान अट्रैक्ट कर सकते हो, ये सारे रिक्रूटर्स हैं एंड यस यू विल गेट द बेस्ट पैकेजेस टू। So that's why guys, if you want a preparation for the Maharashtra MCA CET or SAE top colleges se padhna hai guys, then definitely come at manuaedu.com, call on 8828581455 and join our live classes for classroom preparations. For classroom preparations at Mumbai, you can call on respective numbers and you can book your seat at Borivali, Vasai and Dadar Center. For all exam updates and notifications, you can also follow our social media handles such as the YouTube, Facebook, Insta, and you can also join our Telegram group. Guys, one Google form link I mentioned in the description, kindly check that particular link, fill your overall details and our team will get back to you. So you will get a free counseling sessions for the Maharashtra MCA CET. So one of preparation, call right now. Subscribe our new YouTube channel Manu MC Entrance. That's all guys. If you have any queries and doubts, ask me in the below comment section. So that's all guys. All the best for your career. See you in the next video.